आज हम लोग देखने वाले हैं इंडिया में सबसे ज्यादा कौन सी सुपर बाइक पसंद की जाती है, जिसके ऊपर अगर आपकी नजरें गलती से भी चली गई तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, अब आपको राइडर बनने से कोई नहीं रोक सकता है। लेकिन प्रॉमिस करो यार, जैसे ही आपकी फेवरेट सुपर बाइक आएगी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करोगे। सो नंबर 6 पे आती है BMW की S1000 RR एंड इसका प्राइस है 20.50 लाख। नंबर 5 पे आती है डुगाटी पैनिगले V4 एंड इस कमाल की बाइक का प्राइस है 27.41 लाख। नंबर 4 पे आती है कावासाकी निंजा H2R। ये किसका ड्रीम बाइक का कॉमेंट करके जरूर बताना। इसका प्राइस है 80 लाख। नंबर 3 पे आती है यामाहा YZF R1। इसका प्राइस है 19.61 लाख, लेकिन ये इंडिया में फिलहाल डिसकंटिन्यू है। नंबर 2 पर आती है कावासाकी निंजा ZX10R। इसका प्राइस है 16 लाख। नंबर 1 को जानने से पहले इस वीडियो में 100 लाइक करा दो यार। सो नंबर 1 पे आती है कावासाकी निंजा G900। इसका प्राइस है 9.20 लाख।